प्रकट और लीन नहीं होता, वही हमारा स्वरूप है। कामना का त्याग करने पर भी शरीर निर्वाह मात्र के लिए कुछ न कुछ वस्तु, व्यक्ति, पदार्थ आदि की आवश्यकता रह जाती है, जिसको स्पृहा कहते हैं। और जो स्थित प्रज्ञ महापुरुष हैं, उनमें शरीर निर्वाह मात्र की आवश्यकता का तो कहना ही क्या, शरीर की भी आवश्यकता नहीं रहती। कारण कि शरीर की आवश्यकता ही मनुष्य को पराधीन बना देती। आवश्यकता तभी पैदा होती है जब मनुष्य उस वस्तु को स्वीकार कर लेता है, जो अपनी नहीं। कर्मयोगी किसी भी वस्तु को अपनी और अपने लिए नहीं मानता, प्रत्युत संसार की और संसार के लिए ही मानता है। इसलिए उसको किसी भी वस्तु की आवश्यकता ही नहीं है। कामना और स्पृहा दोनों का त्याग करने का तात्पर्य है कि वस्तुओं की कामना भी ना रहे और निर्वाह मात्र की कामना यानी कि शरीर की आवश्यकता भी ना। कारण कि निर्वाह मात्र की कामना भी एक प्रकार का सुख भोग ही है। और इतना ही नहीं, शांति, मुक्ति, तत्व ज्ञान आदि को प्राप्त करने की इच्छा भी कामना है। इसलिए निष्काम भाव से मुक्ति तक की भी कामना नहीं करनी चाहिए। यदम धार्यते जगत, यानी कि जीव ने अहंकार के कारण ही अपरा प्रकृति यानी कि जगत को धारण कर रखा। अतः निरहंकार होने पर अपरा प्रकृति का निषेध हो जाता है, यानी कि प्रकृति के साथ हमारा कोई संबंध नहीं रहता और हम जीवन मरण रूप बंधन से मुक्त हो जाते। और इन सब का त्याग होने पर भी अहंकार शेष रह जाता है। पर अहंकार का त्याग हो जाने पर सबका त्याग हो जाता है, ऐसा भगवान कहते हैं। आज हम लोग यही रुकते हैं, कल पुनः उपस्थित हो आप सभी के समक्ष यही गौ गीता के लेकर के। तो इस महायज्ञ में भाग लेना न भूलें। चलते ही भगवान गोविंद गोपाल श्री कृष्ण के श्री चरणों में और करते हैं उनसे क्षमा प्रार्थना। प्यारे प्रभु, आपकी वाणी को बोलने में, समझने में और समझाने में जो भी त्रुटि हुई हो तो कृपा करके हमें क्षमा कर दे। ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषदसु ब्रह्म विद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्ण सांख्ययोगो नाम द्वितीयोऽध्यायः। हरि ओम तत्सत्। श्रीकृष्णाय अर्पणमस्तु। अब इस अध्याय का अंतिम श्लोक कल हम लोग बोलेंगे, 72 नंबर। तो कल दूसरा अध्याय समापन होगा। धन्यवाद आप सभी का हमारे चैनल पर आने के लिए। बहुत बहुत अभिनंदन। आप सभी के सभी मनोरथ पूर्ण हो। इसी के साथ लेते हैं विदा। कल पुनः उपस्थित होंगे 6:45 पर श्री गौ गीता महायज्ञ। ओम जय श्री राम। ओम जय गौ।